तो आज हम डिस्कस करेंगे आरसीईपी 15 नवंबर 2020 को 15 कंट्री ने इस एग्रीमेंट को साइन किया था और इसका पूरा नाम है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। ये एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। दो टाइप का ट्रेड होता है, एक होता है फ्री ट्रेड वर्सेस किसी का ऑडियो अनम्यूट है, प्लीज अनम्यूट कर दो। फ्री ट्रेड वर्सेस प्रोटेक्टेड ट्रेड। सो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट आरसीईपी साइन हुआ है और प्रोटेक्टेड ट्रेड का एग्जांपल है ट्रेड वार। तो हम इन दोनों टर्म को आज समझेंगे। ये हमारा डिकोडिंग न्यूज का 49th लेक्चर है। आउटलाइन क्या है, आरसीईपी क्या है, ये एग्रीमेंट क्या है, कौन से कंट्रीज ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, उस कंट्री का टोटल ट्रेडिंग कितना होता है, उनका जीडीपी कितना है, उनका पॉपुलेशन कितना है, एंड आरसीईपी का इफेक्ट क्या होगा वर्ल्ड इकोनॉमी पे। इंडिया ने क्यों इस निगोसिएशन से पुल आउट किया, लास्ट नवंबर नवंबर 2019 इंडिया ने डिसाइड किया कि वो आरसीईपी एग्रीमेंट को साइन नहीं करेगा। उसके पीछे नंबर ऑफ रीजन थे, बट मोर स्पेसिफिक रीजन चाइना ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का पार्ट है, इसलिए इंडिया इसका पार्ट नहीं होगा। इंडिया पुल आउट करता है, उसका इंपैक्ट क्या होगा, पॉजिटिव इंपैक्ट, नेगेटिव इंपैक्ट, इस इंपैक्ट को हम इंडियन कंटेक्स्ट में देखेंगे। इंटरनेशनल रिलेशन के जब भी कोई न्यूज आते हैं तो आप उसको इंडियन कंटेक्स्ट में देखना कि इंडिया को इससे कुछ फायदा हो रहा है, कुछ इससे नुकसान हो रहा है। देन ट्रेड वार होता क्या है, फ्री ट्रेड का ऑपोजिट है प्रोटेक्टेड ट्रेड, एंड प्रोटेक्टेड ट्रेड के लिए हम ट्रेड वार टर्म यूज करते हैं, करेंसी वार टर्म यूज करते हैं। ट्रेड बैरियर क्या होता है, नेशन ट्रेड वार में क्यों इंगेज होता है, डब्ल्यूटीओ के बारे में फैक्ट, एंड ट्रेड वार के प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर पाएंगे। आरसीईपी रिलेटेड एक वीडियो है, इसको पहले देख लेते हैं फिर आगे मूव करते हैं। We also had China in that room, with whom we have very serious concerns about the way they are carrying out their trade. Now here, after India rejected the RCEP offer, 15 nations signed the world's largest trade agreement on 15th November, creating a mammoth trading bloc dominated by China. So what is the Regional Comprehensive Economic Partnership deal, or RCEP, and why did India refuse to join? The RCEP was around 8 years in the making. The countries part of the deal are China, Japan, Australia, Singapore, Thailand, South Korea, New Zealand, Malaysia, Myanmar, Vietnam, Philippines, Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, and Laos. Here's an overview of the trade deal in terms of a few numbers. The RCEP covers a population of around 210 crore. The combined GDP of the member states is around $26.2 trillion, and their share of the global GDP is around 30%. The main objective of the RCEP is to make export and import of products easier within the bloc by streamlining separate requirements for each country. Here's how reports say it aims to do so. The RCEP will entail tariff elimination of at least 92% on traded goods. 65% of the services sector will be fully open. There will be simplified customs procedures, but environment and labor rights will not be part of the pact. It will also entail enhancement of online consumer and paperless trading areas. The signing of RCEP marks another high for China in its bid to become a trade linchpin. The path for Beijing's dominance was also opened up by US President Donald Trump pulling out of another mega trade deal called the Trans-Pacific Partnership. Concern about China is also one of the reasons why India did not join the RCEP. The trade deal would allow Chinese goods to flood Indian markets. China might send its products to India via third countries. A flood of Chinese goods would further skew the trade imbalance between the two nations. India's steel, textile, and dairy industries may suffer if China gets further access to Indian markets. Meanwhile, RCEP signatories have kept the door open for India. When I am talking, you are the big act. They were convened for the same. We buy it.
ASEAN cũng đã nói rằng là các nước ASEAN luôn luôn mở cửa để Ấn Độ có thể tham gia và chào đón Ấn Độ trong thời gian đấy và tạo mọi điều kiện để Ấn Độ có thể tham gia một cách thuận lợi. तो ये आरसीईपी का वीडियो था. अब मैं आपको बताता हूं, जस्ट अ मिनट. आरसीईपी एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है. अब फ्री ट्रेड क्या होता है? से इंडिया है, किसी और कंट्री का प्रोडक्ट हम इंडिया में लेके आते हैं, उसको हम कहते हैं इंपोर्ट. इंडिया से प्रोडक्ट किसी और कंट्री पे हम सेंड करते हैं, उसको कहते हैं एक्सपोर्ट. सो इंपोर्ट एक्सपोर्ट के थ्रू एंट्री एंड एग्जिट ऑफ गुड्स, सर्विसेज, लेबर, इन्वेस्टमेंट इंडिया से दूसरे कंट्री के बीच में होता है. सो इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट इज एक्सचेंज ऑफ गुड्स, सर्विसेज, लेबर, इन्वेस्टमेंट बिटवीन कंट्री. सपोज करो $10 का एक कार है यूएस से, अब वो इंडिया में आ रहा है. इंडिया उसके ऊपर क्या करेगा? नया टैक्स इंपोज कर देगा. से $5 का टैक्स इंपोज कर दिया. वो कार जब इंडिया में आएगा तो उसका प्राइस हो जाएगा $15. टू एक्सपेंसिव हो गया और इंडिया के कस्टमर इस कार को परचेज नहीं करेंगे बिकॉज ये बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव हो गया. या यूएस से कार इंडिया में आ रहा है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रेस्ट्रिक्शन लगा दिया कि यूएस से जस्ट हम 10 कार ही इंडिया में लेके आ सकते हैं. तो जब हम प्रोडक्ट के ऊपर टैक्स इंपोज करते हैं तो इसको टेक्निकल टर्म में कहा जाता है टैरिफ. जब हम क्वांटिटी को डिसाइड करते हैं, रिस्ट्रिक्ट करते हैं, उसको कहा जाता है कोटा. और इन दोनों को कहा जाता है बैरियर है. तो जब हम किसी और कंट्री से इंडिया में कुछ इंपोर्ट करते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बैरियर लगा सकता है. क्यों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बैरियर लगा सकता है? इंडिया के कार मैन्युफैक्चरर हैं. यूएस से ज्यादा कार अगर इंडिया में आएगा तो इंडियन कार को कंपटीशन मिलेगा, इंडियन कार कम बिकेगी. से यूएस की कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है फोर्ड. ज्यादा फोर्ड कार अगर इंडिया में बिक रही है तो फोर्ड कंपनी को बेनिफिट होगा, फोर्ड कंपनी का ज्यादा ग्रोथ होगा, वो ज्यादा लोगों को यूएस में इंप्लॉय करेगा क्योंकि उसका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट यूएस में है. बट टाटा को नुकसान होगा क्योंकि टाटा का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट इंडिया में है. टाटा का कार कम अगर सेल होगा तो टाटा कम लोगों को इंप्लॉय करेगा, टाटा कम गवर्नमेंट को टैक्स पे करेगा एंड इंडिया के ग्रोथ में कम कॉन्ट्रीब्यूट करेगा. डेट्स वाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बैरियर इम्पोज करता है. सेम इंडियन फार्मर, उनको इंडिया में 1 kg टोमेटो के ऊपर 30 rupees मिल रहा है. अगर वो दूसरे कंट्री में टोमेटो को सेल करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, तो 1 kg टोमेटो पे उनको से 50 rupees मिल रहा है. सो इंडियन फार्मर्स ईगर होंगे कि अपने सारे प्रोडक्ट को इंडिया से बाहर जाके सेल करें, एक्सपोर्ट कर दें. अगर इंडिया से सारे के सारे टोमेटो को वो एक्सपोर्ट कर देंगे, इंडिया में टोमेटो का शॉर्टेज हो जाएगा और शॉर्टेज की वजह से इंडिया में इन्फ्लेशन आएगा या लोगों को प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा तो उनको स्टार्वेशन की वजह से डेथ हो सकता है या उनका हेल्थ डिटोरिएट हो सकता है. सो प्रोटेक्टेड ट्रेड जहां पे हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर बैरियर लगाते हैं. सो बैरियर क्वांटिटेटिव भी हो सकता है, क्वांटिटी रेस्ट्रिक्शन इम्पोज करते हैं, या वो मनी वाइज भी हो सकता है जहां पे टैरिफ इम्पोज करते हैं जिसको हम ड्यूटीज कहते हैं, टैक्स कहते हैं. इसका मैं एग्जाम्पल आपको बताऊं. IPL अभी दुबई में हो रहा था, UAE में हो रहा था, तो मुंबई इंडियंस के एक प्लेयर है कुणाल पांड्या, अपने साथ कुछ गोल्ड कैरी कर रहे थे. तो जैसे ही वो इंडियन एयरपोर्ट पे आए तो कस्टम अथॉरिटी ने उनको अरेस्ट किया, नॉट अरेस्ट, कस्टम अथॉरिटीज ने उनसे क्वेश्चन किया कि जितना गोल्ड परमिसिबल है उससे ज्यादा गोल्ड आप कैरी कर रहे हैं. अब इसमें डिफरेंस क्या हुआ? से कुणाल पांड्या है, अगर वो शो करते हैं कि से 1 kg गोल्ड लेके आ रहे हैं तो इसके ऊपर 10% उनको कस्टम ड्यूटी पे करना होता, टैक्स पे करना होता. अगर ये शो नहीं करेंगे कि 1 kg इन्होंने अपने लगेज में कहीं छुपा के रखा है तो ये 10% तो इनका बच जाएगा. तो
विदाउट टैक्स दिए अगर इंडिया में कोई प्रोडक्ट को आप एंड लेके आ रहे हैं, द प्रोडक्ट कैन बी गुड्स, द प्रोडक्ट कैन बी सर्विस, तो वो फ्री ट्रेड हुआ, और टैक्स दे के आप प्रोडक्ट को इंडिया में लेके आते हैं तो वो प्रोटेक्टेड ट्रेड हो गया। सो आरसीईपी एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, 15 कंट्री ने इसको साइन किया है, से चाइना ने इसको साइन किया है, वियतनाम ने इसको साइन किया है। अब ये दोनों कंट्री के बीच में गुड्स का मूवमेंट विदाउट एनी बैरियर होगा। इंडिया ने साइन नहीं किया है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में, सो वियतनाम और इंडिया के बीच में जो गुड्स का मूवमेंट होगा डेट विल बी विथ बैरियर, इट कैन बी टैरिफ बैरियर, नॉन टैरिफ बैरियर। बैरियर के बारे में और ज्यादा डिस्क्रिप्शन में आगे आपको बताता हूँ, अभी जस्ट मैंने इन्फॉर्मेशन के लिए बताया है। सो आरसीईपी का पूरा नाम है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, 15th नवंबर 2020 को साइन हुआ है। इसके अंदर टोटल 15 मेंबर हैं। एशियान एक ग्रुपिंग है जिसका पूरा नाम है एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियन नेशन, उसके अंदर 10 कंट्रीज है। सो ये पूरा आरसीईपी के मेंबर्स कौन है, तो डेट इज एशियान प्लस 5। सो एशियान के 10 कंट्री इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर, थाईलैंड, ब्रूनी, वियतनाम, लाओस, म्यांमार एंड कंबोडिया। बाकी के 5 कंट्री कौन है, डेट इज चाइना, जापान, साउथ कोरिया, ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड। सो टोटल 15 कंट्रीज ने ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया है। पहले इंडिया भी इस नेगोशिएशन का पार्ट था, तो उसको हम कहते थे एशियान प्लस 6, लेकिन लास्ट नवंबर में इंडिया ने पुल आउट किया। और जब वीडियो में दिखा रहा था तो वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि उनका नाम मैं भूल रहा हूँ, पीयूष गोयल इंडिया के कॉमर्स मिनिस्टर हैं, तो उन्होंने कहा कि चाइना क्योंकि इस एग्रीमेंट का पार्ट है और चाइना अपना ट्रेड बहुत ही एग्रेसिव वे में कैरी ऑन करता है जिससे दूसरे कंट्री को नुकसान होता है, तो डेट्स वाई हम इस एग्रीमेंट का पार्ट नहीं है जब तक हमारे कंसर्न दूर नहीं हो जाते। इंडिया के कंसर्न क्या है आगे मैं आपको बताता हूँ। 15 कंट्री जिन्होंने आरसीईपी को साइन किया है वो वर्ल्ड के जीडीपी में 30% कंट्रीब्यूट करते हैं। जीडीपी क्या होता है, आप कह सकते हो पूरे वर्ल्ड का इनकम है, इन वेरी सिंपल टर्म। जीडीपी के भी बहुत टेक्निकल डेफिनेशन है, बट अगर मैं सिंपल टर्म में कहूँ तो जीडीपी मींस टोटल इनकम होता है। तो वर्ल्ड का जो टोटल इनकम है उसमें से 30% इनकम ये 15 कंट्रीज कंट्रीब्यूट करता है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट कंट्री है, साउथ कोरिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और चाइना, ये 4 ग्लोबल पावर हाउस हैं। इंडिया में भी आप देखो कि चाइना ने इंडियन मार्केट को काफी ज्यादा कैप्चर करके रखा है। जापानीज कंपनी को आप देखो, से वेदर कार में होंडा है या फिर सोनी है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में, या पैनासोनिक है। साउथ कोरिया को देखो तो सैमसंग स्मार्टफोन में है, ह्यूंडाई कार में है, टोयोटा कार डेट इज ऑफ जापान, उसने पूरे इंडिया को डोमिनेट किया है। आरसीईपी ये इंक्लूड करेगा ट्रेड इन गुड्स एंड सर्विसेज, सर्विसेज जैसे आईटी सर्विसेज दे रहे हैं या फिर जैसे मैं अभी पढ़ा रहा हूँ, तो डेट इज सर्विसेज। गुड्स मीन्स से मैं लैपटॉप को सेल कर रहा हूँ, गुड्स हुआ। मैं किसी को टैक्सी में एक जगह से दूसरी जगह पर ड्रॉप कर रहा हूँ, डेट इज सर्विस। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लाइक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट या ऑटोमेशन, ई कॉमर्स, टेलीकम्युनिकेशन, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज, इनको कवर करेगा मेजरली। इसमें वर्ल्ड के 3 लार्जेस्ट इकोनॉमी है, चाइना, जापान एंड साउथ कोरिया। और ये वर्ल्ड का पहला एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है जिसमें वर्ल्ड के ये तीनों पावर हाउस एसोसिएटेड है। अगर कोई मेरे से ऐसा पूछे कि इंडिया को इसका पार्ट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इंडिया को वेरी मच फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का पार्ट होना चाहिए, प्रोवाइडेड हमारे जो रिजर्वेशन है, हमारे जो कंसर्न है, वो कंसर्न सॉल्व होना चाहिए। लेकिन एक और प्रॉब्लम है कि ये पूरा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट 2011 से निगोशिएशन स्टार्ट हुआ और 9 साल तक इंटेंस निगोशिएशन चला, 8 साल तक इंडिया इस निगोशिएशन का पार्ट था। तो हमें वर्ल्ड लीडर्स को कन्विंस करना चाहिए कि देखो ये हमारे कंसर्न है, आप हमारे कंसर्न को दूर करो, अगर आप हमारे कंसर्न को दूर नहीं करोगे तो हम इसका पार्ट नहीं होंगे और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट फेल हो जाएगा। लास्ट ईयर नवंबर 4, 2019 को इंडिया
वॉकड आउट ऑफ एग्रीमेंट ऑफ आरसीईपी बिकॉज ये निगोसिएशन इंडिया के नीड्स को फुलफिल नहीं कर पा रहा था। तो ये अभी का आरसीईपी है। वर्ल्ड में तीन ऐसे मेजर एग्रीमेंट है, एक एग्रीमेंट है यूनाइटेड स्टेट मेक्सिको कैनेडा एग्रीमेंट, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका यूएस कैनेडा मेक्सिको, तो ये सेंट्रल अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका के बीच में एग्रीमेंट है। तो 2019 में इसका कंबाइंड वैल्यू है $24.37 trillion, 1 trillion इज इक्वल टू 10^12। दूसरा है यूरोपियन इकोनॉमिक एरिया, ये 27 यूरोपियन कंट्री का एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है जिसके अंदर यूके फ्रांस जर्मनी स्पेन ग्रीस पोलैंड एटसेट्रा वो सारे कंट्री पार्ट हैं। इसका कंबाइंड वैल्यू है $18.85 trillion। थर्ड आरसीईपी जिसका कंबाइंड वैल्यू है $25.84 trillion। तो ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है और इंडिया इसका पार्ट नहीं है तो हमने एक अपॉर्चुनिटी को मिस किया है। कौन से कंट्री इसके पार्ट है, तो जो डार्क कलर में यहाँ पर रिप्रेजेंट किया है वो एशियान कंट्री है, 10 एशियान कंट्री, देन चाइना साउथ कोरिया जापान आगे मैंने आपको बताया था, एंड देन ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड, टोटल 15 कंट्री एशियान प्लस 5। आरसीईपी जैसा एग्रीमेंट है वैसा ही एक और एग्रीमेंट है जिसको ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप कहते हैं। ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप भी बहुत इंटरेस्टिंग सा केस है। 2015 में इसका निगोसिएशन स्टार्ट होता है एंड 2020 में यूएस इसमें से पुल आउट कर लेता है। यूएस कहता है कि हमें टीपीपी का पार्ट नहीं रहना है। तो डोनाल्ड ट्रंप इस यूएस के प्रेसिडेंट थे, अभी भी यूएस के प्रेसिडेंट हैं, तो वो ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप से पुल आउट कर लेते हैं। तो इसका पूरा नाम था कॉम्प्रिहेंसिव एंड प्रोग्रेसिव एग्रीमेंट फॉर ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप। इसके अंदर कैनेडा है, चिली है, पेरू है, मैक्सिको है, ऑस्ट्रेलिया, जापान, न्यूजीलैंड, देन एशियान कंट्रीज ब्रूनी मलेशिया सिंगापुर वियतनाम, ये CPTPP के पार्ट थे। वन ऑफ द मोस्ट सिग्निफिकेंट लार्जेस्ट फ्री ट्रेड एग्रीमेंट आफ्टर आरसीईपी। आरसीईपी के अंदर चाइना साउथ कोरिया है जो टीपीपी का पार्ट नहीं था, एशियान कंट्रीज सारे के सारे एशियान कंट्रीज हैं जिसमें ये सारे कंट्रीज को काफी बेनिफिट मिलेगा। ऑस्ट्रेलिया जापान न्यूजीलैंड ये पैसिफिक ओशन के ईस्टर्न साइड वहां पे भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर पाएंगे, पैसिफिक ओशन के वेस्टर्न साइड यहाँ पे भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर पाएंगे। इंडिया टीपीपी का भी पार्ट नहीं है और नेचुरली इंडिया टीपीपी का पार्ट नहीं हो सकता है क्योंकि जब ये निगोशिएशन हो रहा था तब उन्होंने कहा कि इसमें हम उस कंट्री को इंक्लूड करेंगे जो बॉर्डर शेयर कर रहा है पैसिफिक ओशन के अंदर। तो इंडिया तो शेयर नहीं कर रहा था तो इंडिया को इंक्लूड नहीं किया, बट आरसीईपी का पार्ट हम बन सकते हैं। इंडिया इस पूरे निगोसिएशन से क्यों पुल आउट करता है, क्यों इंडिया ने कहा कि नहीं हमको हमको आरसीईपी का पार्ट नहीं होना है। ट्रेड डेफिसिट इंटरनेशनल ट्रेड में एक टर्म इशू कर यूज करते हैं। अब ट्रेड डेफिसिट क्या होता है, से इंडिया में हम इंपोर्ट कर रहे हैं डेट इज $100 का, इंडिया से हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं डेट इज $70 का। इंपोर्ट मींस इंडिया में प्रोडक्ट को हम लेके आ रहे हैं, एक्सपोर्ट मींस इंडिया से प्रोडक्ट को हम सेल कर रहे हैं। इंपोर्ट इंडिया का ज्यादा हो रहा है कंपेयर टू एक्सपोर्ट, सो इसको हम कहते हैं ट्रेड डेफिसिट। जब कंट्री इंपोर्ट ज्यादा करता है कंपेयर टू एक्सपोर्ट सो हमारा ट्रेड डेफिसिट में है। जब हम एक्सपोर्ट ज्यादा करते हैं इंपोर्ट कम करते हैं तो हमारा ट्रेड सरप्लस में होता है। तो चाइना और इंडिया का ट्रेड में हम देखें, दिस इज चाइना दिस इज इंडिया। चाइना एक्सपोर्ट करता है इंडिया में प्रोडक्ट, तो चाइना का एक्सपोर्ट इंडिया का इंपोर्ट होगा, और इंडिया एक्सपोर्ट करता है चाइना में, तो इंडिया का एक्सपोर्ट चाइना का इंपोर्ट होगा। चाइना ज्यादा एक्सपोर्ट करता है इंडिया को कंपेयर टू इंपोर्ट, से चाइना $100 का एक्सपोर्ट करेगा और $70 का इंपोर्ट करेगा। इंडिया $100 का इंपोर्ट करता है एंड $70 का एक्सपोर्ट करता है, तो ट्रेड डेफिसिट है। क्यों ट्रेड डेफिसिट प्रॉब्लम है,
से इंडिया में मैं कार को मैन्युफैक्चर कर रहा हूँ, जब मैं कार को मैन्युफैक्चर करूंगा तो मुझे लेबर का रिक्वायरमेंट होगा, तो नेचुरली मैं इंडियंस को इंप्लॉय करूंगा, इंडिया में जॉब क्रिएट होगा। इंडिया में कार मैन्युफैक्चर कर रहा हूँ तो उसका टैक्स मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को पे कर रहा हूँ, सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को टैक्स भी मिलेगा, इंडिया में जॉब भी क्रिएट होगा, इंडिया का इकोनॉमिक ग्रोथ भी होगा। लेकिन जब हम चाइना के कार को परचेज कर रहे हैं तो ये सारा बेनिफिट तो चाइना को मिल रहा है, तो ट्रेड डेफिसिट है तो वो कंट्री के इकोनॉमी के लिए नुकसान होता है। इट इज जस्ट लाइक हम दूसरे कंट्री को फायदा दे रहे हैं अपने मार्केट का। 2005-06 में ये $4 बिलियन का ट्रेड डेफिसिट था। मींस एग्जांपल में बताऊं, इंडिया इंपोर्ट कर रहा था चाइना से $54 बिलियन का और इंडिया एक्सपोर्ट कर रहा था चाइना में $50 बिलियन, तो $4 बिलियन का डिफरेंस था। बट आज ये $50 बिलियन का हो गया है। इमेजिन करो $50 बिलियन ट्रेड डेफिसिट है। इवन आरसीईपी को हमने नहीं साइन किया है, तब आरसीईपी को साइन करेंगे तो चाइना और ज्यादा एक्सपोर्ट करेगा इंडिया में, इंडिया में चाइनीज प्रोडक्ट फ्लडेड हो जाएंगे। इसका मैं आपको अपना पर्सनल एग्जांपल बताऊं, दिवाली से पहले मेरे को सीरीज लाइट लेना था अपने घर में डेकोरेशन के लिए, तो मैं मार्केट में गया तो मैंने उनसे पूछा, तो उन्होंने मुझे लाइट दिखाया, तो मैंने कहा नहीं मुझे चाइनीज नहीं चाहिए, मुझे इंडियन चाहिए। इंडियन लाइट और चाइनीज लाइट को कैसे डिस्टिंग्विश कर पाएंगे? चाइनीज लाइट के बल्ब बहुत छोटे छोटे होते हैं और इंडियन लाइट्स के बल्ब थोड़े बड़े होते हैं, मीडियम साइज का होता है। तो मैंने, और इंडियन जो बल्ब्स होते हैं उसका फिनिशिंग भी उतना नहीं होता, चाइनीज प्रोडक्ट का फिनिशिंग बहुत होता है। मार्केट में आप देखोगे चाइनीज क्रैकर्स है, चाइनीज दिया है, चाइनीज टॉयज है, तो मैंने उनको कहा कि नहीं मुझे स्ट्रिक्टली इंडियन बल्ब ही चाहिए, क्योंकि इंडिया चाइना के बीच में एक रिलेशन भी अच्छा नहीं है, और क्यों नहीं मैं ऐसे प्रोडक्ट के ऊपर पैसे इन्वेस्ट करूं जो इंडियन मैन्युफैक्चरर को बेनिफिट करे। तो उन्होंने मुझे एक दो दिखाया, तो मैंने कहा नहीं और वैरायटी दिखाओ, इतने कम में तो नहीं चलेगा। तो उन्होंने कहा कि नहीं इंडियन ये एक दो ही है, बाकी सारा चाइनीज है। तो मैंने कहा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तो बैन कर दिया है, चाइना से इतना कैसे आ रहा है? तो उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बैन किया हो, जो भी किया हो वो तो हमें नहीं पता, बट यहाँ पे पूरे मार्केट में आप घूम के देख लो, यहाँ पे चाइनीज प्रोडक्ट ही है। और फिर मेरे को लगा कि वो झूठ बोल रहा होगा अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए। फिर मैं पूरे मार्केट में मैंने घूम के देखा तो मेरे को ऐसा लगा कि 80-90% जो मटेरियल है वो चाइनीज मटेरियल ही है। मेरे को नहीं लेना था चाइनीज मटेरियल, बट देन ऑल्सो मुझे वो परचेज करना पड़ा बिकॉज मेरे पास कोई और ऑप्शन ही नहीं था। हम यहाँ क्या कर रहे हैं, सबसे बड़ा मिस्टेक कि 4-5 ऐप को हमने बैन कर दिया और वो बैन करने के बाद हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, बट हम ये नहीं सोच रहे हैं कि जिस प्रोडक्ट का रिक्वायरमेंट है, अभी दिवाली आ रही है तो दिवाली में इन सब चीजों का रिक्वायरमेंट इंक्रीज होगा, तो क्या इंडियन मैन्युफैक्चरर उसको मैन्युफैक्चर नहीं कर सकते हैं? ये कोई रॉकेट तो है नहीं कि जो मैन्युफैक्चर करने के लिए बहुत सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी चाहिए। दूसरा, आप मार्केट में दिया जाके देखो, चाइनीज जो दिया होते हैं वो उसका फिनिशिंग काफी अच्छा होता है कंपेयर टू इंडिया दिया, तो क्या हम वो नहीं बना सकते हैं? भगवान की जो मूर्ति होती है वो चाइना से आता है, तो समहाउ हमें अपना पूरा जो एक मैन्युफैक्चरिंग का वे है, मैन्युफैक्चरिंग का स्ट्रेटेजी है, उस पर वर्कआउट करना पड़ेगा। 75% ऑफ इनपुट रॉ मटेरियल मशीनरी में, बल्क ड्रग्स में, केमिकल में, अदर इक्विपमेंट में हम चाइना से लेके आते हैं। इंडिया फार्मास्यूटिकल का हब है, ऐसा कहा जाता है कि वर्ल्ड मेडिसिन कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड इंडिया है, फार्मा कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड। इंडिया में हम मेडिसिन को मैन्युफैक्चर करते हैं, ड्रग को मैन्युफैक्चर करते हैं, दूसरे कंट्री को सेल करते हैं। ड्रग को मैन्युफैक्चर करने के लिए, से कोई मेडिसिन को मैन्युफैक्चर करना है उसके लिए API चाहिए, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स। दूसरा KPI चाहिए, की फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स। ये 90% हम चाइना से सोर्स कर रहे हैं, तो ड्रग बनाने के लिए रॉ मटेरियल हम चाइना से सोर्स कर रहे हैं। इमेजिन करो कि चाइना जिस दिन ये रॉ मटेरियल का सप्लाई बंद कर देगा, हमारे फार्मास्यूटिकल कंपनीज के पास रॉ मटेरियल ही नहीं रहेगा, तो वो ड्रग्स कैसे बनाएंगे और उनको भी लॉस होगा। सो दे आर नॉट अवेलेबल इन इंडिया इन सफिशियंट क्वांटिटी और एट कम्पिटिटिव प्राइस। एक और मैं एग्जाम्पल आपको बताता हूँ, दिल्ली के ऑफिस के लिए हमें फर्नीचर लेना था। मैं मार्केट में गया, दिल्ली के होलसेल मार्केट में, तो उन्होंने मुझे बहुत सारा चेयर दिखाया, तो उसमें से एक चेयर मुझे काफी अच्छा लगा, तो उन्होंने कहा कि ये चेयर जो है वो चाइना से आया हुआ है। तो मैंने कहा कि मुझे क्या फर्क पड़ता है, एंड दैट वाज लॉन्ग एगो इन 2018, तो मैंने कहा मुझे क्या फर्क पड़ता है कहीं से भी आए।
और जो इंडियन चेयर था उसका प्राइस समथिंग 2000-3000 ऐसे था, और जो चाइनीज चेयर था उसका 1700 था। बट आप अगर क्वालिटी देखो जो चाइनीज चेयर का है, इंडियन प्रोडक्ट से काफी हद तक अच्छा था। इन चीप प्राइस आई वॉज गेटिंग गुड क्वालिटी मटीरियल, बट इंडियन प्रोडक्ट्स तो वैसा नहीं था। तो फिर मैंने उसको परचेज किया और उन्होंने मुझे कहा कि सर आप इसको लेके जाओ एंड यू विल रिमेम्बर मी, दिस प्रोडक्ट इज अ वेरी गुड क्वालिटी। और जो उन्होंने कहा वो सही भी था। सो इंडियन प्रोडक्ट प्राइस वाइज कंपिटिटिव नहीं है, इंडियन प्रोडक्ट्स क्वालिटी वाइज उतना सुपीरियर नहीं है, तो कंज्यूमर इसको क्यों परचेज करेगा? तो एक तो ट्रेड डेफिसिट है, चाइनीज प्रोडक्ट इंडिया में और ज्यादा फ्लड हो सकता है, ये इंडिया को डर था। अभी जब आरसीईपी नहीं साइन हमने किया है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नहीं साइन किया है, तो भी बहुत सारे चाइनीज प्रोडक्ट्स इंडिया के अंदर हैं। जब साइन कर लेंगे तो हो सकता है कि बहुत सारा प्रोडक्ट इंडियन मार्केट में फ्लड हो जाए, और ट्रेड डेफिसिट जो अभी $50 बिलियन का है, मे बी वो इंक्रीज होके $100-150 बिलियन हो जाए। चाइना के साथ अभी बॉर्डर का प्रॉब्लम हमारा चल रहा है, सिक्किम में, लद्दाख में, सिक्किम में प्रॉब्लम कंट्रोल में है, लद्दाख में थोड़ा ज्यादा प्रॉब्लम सीवियर है। रिपोर्ट भी ऐसे आती है कि लद्दाख के कुछ हमारे रीजन है जिसको चाइनीज आर्मी ने कैप्चर कर लिया है। हम अगर आरसीईपी साइन करेंगे तो हम टैरिफ को रेस नहीं कर पाएंगे। जैसे अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कर रहा है, चाइना से कोई प्रोडक्ट इंडिया में आ रहा है, ये प्रोडक्ट है $10 का, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसके ऊपर $5 का ड्यूटी लगा देती है, टैक्स लगा देती है, तो ये इनकम तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को होगा। चाइनीज प्रोडक्ट इंडियन मार्केट में आ रहे हैं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसे कुछ टैक्स भी अर्न कर पाएगी। दूसरा, इंडियन प्रोडक्ट अभी है $14 का, चाइनीज प्रोडक्ट इंडियन मार्केट में आ रहा है वो $10 का है, तो लोग उसको परचेस करेंगे, बट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसके ऊपर $5 का टैक्स लगा देती है, तो वो हो गया $15 का, तो इंडियन प्रोडक्ट अभी चीप है। तो हम टैरिफ लगा के उस प्रोडक्ट को महंगा भी कर सकते हैं, वहां से हम पैसे भी अर्न कर सकते हैं। सो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास जो ये फ्लेक्सिबिलिटी है वो लूज हो जाएगा अगर हम आरसीईपी साइन करते हैं। इफ यू आस्क सिंगल रीजन क्यों इंडिया ने आरसीईपी निगोसिएशन से पुल आउट किया, तो सिंगल रीजन है चाइना। देर आर अदर रीजन एज वेल, बट चाइना सिंगल रीजन है। अगर चाइना आरसीईपी का पार्ट नहीं होता तो शायद इंडिया आरसीईपी का पार्ट होता अभी। दूसरा, इसके अंदर रूल ऑफ ओरिजिन है, उसका गाइडलाइंस भी क्लियर नहीं है। अब रूल्स ऑफ ओरिजिन क्या होता है, चाइना अपने प्रोडक्ट को वियतनाम में लेके जाएगा, वियतनाम से ये प्रोडक्ट इंडिया में आएगा। हम ऐसा कहेंगे कि चाइना सिर्फ 100 क्वांटिटी ऑफ प्रोडक्ट ही इंडिया में लेके आ सकता है, तो चाइनीज 100 क्वांटिटी ऑफ प्रोडक्ट डायरेक्टली इंडिया में लेके आएंगे और 100 वो वियतनाम के थ्रू लेके आएंगे। तो रूल्स ऑफ ओरिजिन, वो प्रोडक्ट कहाँ पे मैन्युफैक्चर हुआ। अब जैसे मैं आपको एग्जाम्पल बताऊं, अभी मैं लेक्चर ले रहा हूँ, तो मैं लेक्चर इंडिया में ले रहा हूँ, मैं इंडियन हूं, मेरे पास इंडिया का पैन कार्ड है, जो भी मैं पैसा अर्न करूंगा वो इंडिया की जीडीपी में काउंट होगा। बट मैं जूम ऐप को यूज कर रहा हूं लेक्चर लेने के लिए, यूएस का है, मैं डेल का लैपटॉप यूज कर रहा हूं लेक्चर लेने के लिए, अगेन यूएस की कंपनी है। अब आप बताओ कि मैं ये पूरा सर्विस डिलीवर करने के लिए डिफरेंट कंट्रीज के प्रोडक्ट को, मैं जो टैबलेट यूज कर रहा हूँ जिसपे मैं मार्किंग कर रहा हूँ स्क्रीन के ऊपर, वो चाइना का है, तो मैं डिफरेंट कंट्री के प्रोडक्ट को यूज कर रहा हूँ सर्विस डिलीवर करने के लिए। अब इसका रूल्स ऑफ ओरिजिन क्या होगा, तो मेरे केस में रूल्स ऑफ ओरिजिन होगा इंडिया, बिकॉज इन सर्विस सेक्टर जो पर्सन सर्विस को डिलीवर करता है वो जिस कंट्री का नेशनल है वो होगा ओरिजिन, वहां से सर्विस ओरिजिन हुआ, प्रोडक्ट मैटर नहीं करते हैं। जैसे जूम का ऐप है या टैबलेट है, लैपटॉप है, इंटरनेट है, अगर मैं यहाँ से हट जाता हूँ तो वो लोग इस सेशन को कैरी ऑन नहीं कर पाएंगे। लेकिन मैन्युफैक्चरिंग के अंदर वो सब डिपेंड करता है रॉ मटेरियल के ऊपर, कि रॉ मटेरियल कहाँ से आया, मैन्युफैक्चरिंग कहाँ पे हुआ, इन सब पे डिपेंड करता है। तो हो सकता है चाइना इसका बेनिफिट उठा के और इंडिया के अंदर अपने प्रोडक्ट को ज्यादा से ज्यादा फ्लड कर दे। तो रूल्स ऑफ ओरिजिन का क्लॉज यहाँ पे भी क्लैरिटी होना चाहिए, जो आरसीपी में नहीं था। देन कोविड-19 की वजह से लॉकडाउन लगा। किसी का ऑडियो स्टार्ट हो गया है, प्लीज आप उसको म्यूट करना। कोविड-19 की वजह से लॉकडाउन लगा और उसने हमें एक चीज क्या सिखाया,
जैसे मेरे घर के आजू बाजू अभी मैं जहां पर रहता हूँ बहुत सारी ग्रोसरी शॉप है, छोटे छोटे दुकान है, तो मैंने कभी भी, मुझे याद भी नहीं है कि मैंने लास्ट टाइम कब वहां से कुछ परचेज किया था। या तो मैं ऑनलाइन बुक करता था बिग बास्केट से, तो वो लोग घर पे आके डिलीवर कर देते थे, या तो बिग बाजार, रिलायंस रिटेल है, वहां पे जाके मैं परचेज कर लेता था। तो मंथ में एक बार जाता था, परचेज कर लेता था, सारा प्रोडक्ट मेरे घर पे आ जाता था। बट लॉकडाउन के टाइम पे तो ये सारा बंद था, ऑनलाइन डिलीवरी भी बंद है बिग बास्केट का, ग्रॉफर्स का, या फिर मॉल्स भी बंद थे। तो मैं जितने भी मेरे घर के आजू बाजू ग्रोसरी के शॉप हैं उन सबको मैंने डिस्कवर किया। और कभी कभी जैसे हम ट्रेवल करते हैं तो मैं अपने वाइफ को बोलता हूँ कि देखो ये शॉप हमने पहले नहीं देखा था, बट मार्च के बाद लॉकडाउन में हमने इसको भी डिस्कवर किया। तो लॉकडाउन ने हमें ये सिखाया कि हमें लोकल सर्विस डिलीवरी पे ज्यादा रिलाई करना चाहिए, क्योंकि अगर हम मल्टीनेशनल कंपनी पे रिलाई करते हैं, बिग कंपनी पे रिलाई करते हैं, तो वो कभी भी बंद हो सकता है, बट जो लोकल कंपनीज है वो हमें सर्विस प्रोवाइड करेगी। पूरे लॉकडाउन के टाइम पे आपने देखना, आप देखना कि आपके घर के आजू बाजू जो वेजिटेबल फ्रूट्स मिल्क के वेंडर हैं उन्होंने आपको सर्विस प्रोवाइड किया, जो ग्रोसरी शॉप है उन्होंने आपको सर्विस प्रोवाइड किया, जबकि बड़ी कंपनी नहीं चल रही थी। तो यहाँ पे कंट्रीज को भी ऐसा लग रहा है कि एक तो लॉकडाउन की वजह से हमें लॉसेस हो रहा है, अब वर्ल्ड अगेंस्ट ग्लोबलाइजेशन की तरफ जा रही है। ग्लोबलाइजेशन क्या होता है कि ऑल द वर्ल्ड आर कनेक्टेड, वर्ल्ड अब ज्यादा से ज्यादा लोकल हो रहा है, अपने आप के ऊपर रिलाई हो रहा है। इंडिया में अभी भी इंटरनेशनल फ्लाइट रिज्यूम नहीं हुआ है, सो इंडिया में जो प्रोडक्ट अवेलेबल है उसी से हमें काम चलाना पड़ेगा। सो फियर ओवर इंडिविजुअल लॉसेस कंबाइंड विद ट्रेंड वर्ल्ड वाइड अगेंस्ट ग्लोबलाइजेशन, कंट्रीज आर ग्रोइंग लोकल आर ड्राइविंग कंट्री टू फॉर्मुलेट ए स्मॉल ट्रेडिंग कोएलिशन आउटसाइड वर्ल्ड ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन WTO। पूरे वर्ल्ड के ट्रेड को कंट्रोल करता है, कंट्रीज अब स्मॉल ट्रेडिंग कोएलिशन बिल्ड कर रही है, जैसे यूरोपियन यूनियन का अपना फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप है, RCEP है, लैटिन अमेरिका अपना फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, साउथ एशियन कंट्री का अपना फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। तो कंट्री अब स्मॉलर ब्लॉक्स बना रही है। दूसरा, कंट्रीज के बीच में ट्रेवल भी अभी पॉसिबल नहीं हो रहा है, क्योंकि लोगों को लग रहा है जैसे चाइना से कोई प्रोडक्ट अभी मैं इंडिया में इंपोर्ट करूंगा तो हो सकता है उसके साथ वायरस का इन्फेक्शन भी इंडिया में एंटर हो जाए। तो ज्यादा से ज्यादा लोकल प्रोडक्ट को हम कंज्यूम कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी इंडिया को ऐसा लगा कि अगर हम RCEP का पार्ट बनते हैं तो जिसकी वजह से होगा कि ग्लोबल सप्लाई चेन या रीजनल सप्लाई चेन पे हमें रिलाई करना पड़ेगा, तो क्यों नहीं हम लोकल अपने इंडस्ट्री को बिल्ड करें, लोकल ट्रेड को बिल्ड करें, ताकि इनकेस कुछ भी ऐसा प्रॉब्लम होगा तो हम उसके ऊपर रिलाई कर पाएंगे और हम एक सेल्फ सफिशियंट हो पाएंगे। दूसरा, लॉस ऑफ रेवेन्यू। इंडिया अगर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करता है तो इंडिया में जो इंपोर्ट हो रहा है उसके ऊपर हम ड्यूटीज नहीं लगा पाएंगे, टैरिफ नहीं लगा पाएंगे। इंडिया से जो एक्सपोर्ट हो रहा है उसके ऊपर भी टैरिफ हम नहीं लगा पाएंगे, तो डबल लॉस होगा हमें। सेकंड, ये इंडिया है एंड से ये US है। इंडिया से कोई प्रोडक्ट US में जा रहा है, इंडियन प्रोडक्ट क्वालिटी वाइज उतना अच्छा नहीं है, तो US के कंज्यूमर इंडियन प्रोडक्ट को कंज्यूम नहीं कर पाते। इंडियन प्रोडक्ट से केनिया में जाता है, अफ्रीकन कंट्रीज में, तो वहां पे इंडियन प्रोडक्ट चीप नहीं है चाइनीज प्रोडक्ट के कंपेयर में, तो केनिया के लोग इसको परचेज नहीं कर पाएंगे। सो इंडियन प्रोडक्ट क्वालिटी वाइज भी उतना अच्छा नहीं है जितना यूरोपियन कंट्रीज का प्रोडक्ट है, अमेरिकन कंट्री का प्रोडक्ट्स है, और वो प्राइस वाइज भी उतना चीप नहीं है जितना चाइनीज प्रोडक्ट है। सो प्राइस वाइज भी कंपिटिटिव नहीं है इंडियन प्रोडक्ट, एंड क्वालिटी वाइज भी कंपिटिटिव नहीं है, तो हम फॉरेन मार्केट को लूज कर जाते हैं। आप इंडिया के अंदर अगर सारे ब्रांड को काउंट करो, हार्डली ऐसे 5 से 6 ब्रांड होंगे जो फॉरेन कंट्री में जिनका डोमिनेंस है, रेस्ट ऑफ द ब्रांड फॉरेन कंट्रीज में उतना डोमिनेंट प्लेयर नहीं है। बट आप इंडियन मार्केट में अपने आजू बाजू देखो, कोको कोला है, माइक्रोसॉफ्ट है, गूगल है, फेसबुक है, देन होंडा कंपनी है,
टोयोटा है, ह्यूंडई है, सैमसंग है, रेडमी है, आप किसी भी फील्ड में जाके देखो तो वहां पे देखना कि फॉरेन ब्रांड डोमिनेट कर रही है। तो जब फॉरेन ब्रांड इंडिया में आके डोमिनेट कर रही है तो इंडियन ब्रांड फॉरेन कंट्रीज में क्यों नहीं जाके डोमिनेट कर सकती है? प्रॉब्लम है, सिस्टमैटिक प्रॉब्लम है यहाँ पे। पेप्सिको, पेप्सी जो कंपनी है उसकी ओन सीईओ वो इंडियन है, गूगल का सीईओ इंडियन है, माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ इंडियन है, अडोब का सीईओ इंडियन है, बट इंडिया में रह के उनके लिए ये सब करना बहुत डिफिकल्ट है, बट यूएस में जाके वो ये सब चीज अचीव कर पाते हैं। सो इंडियन प्रोडक्ट्स फॉरेन मार्केट को लूज कर रहा है बिकॉज क्वालिटी वाइज उतना सुपीरियर नहीं है एंड वो प्राइस वाइज भी उतना सुपीरियर नहीं है, चीप नहीं है। जब हम फॉरेन कंपनीज को, फॉरेन प्रोडक्ट्स को इंडिया में एंटर होने देंगे विदाउट एनी ऑब्स्टिकल, विदाउट एनी हिंड्रेंस बाय साइनिंग फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, तो वो तो डोमेस्टिक मार्केट को भी कैप्चर कर लेगा। तो ऑलरेडी फॉरेन मार्केट को हम लूज कर रहे हैं, डोमेस्टिक मार्केट को भी लूज कर जाएंगे, तो दोनों तरीके से हमें नुकसान होगा। सो इंडियन एग्रीकल्चर, डेयरी इंडस्ट्री, टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री है, बहुत ज्यादा लोगों को इम्प्लॉय करता है, वहां भी हमें नुकसान होगा। तो ये रीजन है जिसकी वजह से इंडिया ने इस पूरे निगोशिएशन से पुल आउट किया है। तो अभी तक जो भी हमने किया है, आरसीईपी क्या है और इंडिया ने क्यों पुल आउट किया, इसमें कुछ डाउट है तो आप पूछो, फिर आगे मूव करते हैं। सर, ट्रेड डेफिसिट में फोर्थ पॉइंट एक बार एक्सप्लेन कर दो दोबारा। करता हूं ये वाला। इंडिया में कोई भी चीज इंपोर्ट होता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसके ऊपर टैक्स इम्पोज करती है, उसको हम इम्पोर्ट ड्यूटी कहते हैं या इम्पोर्ट टैरिफ कहते हैं। से इंडिया में एक कार इम्पोर्ट हुआ और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उसके ऊपर $30 का इम्पोर्ट ड्यूटी लगाया। कोई भी चीज इंडिया से एक्सपोर्ट होता है उस पर भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टैक्स लगाती है, उसको एक्सपोर्ट ड्यूटी कहते हैं। से एक केजी ऑफ टोमेटो इंडिया से एक्सपोर्ट हो रहा है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसके ऊपर $2 का एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाती है, तो ये सब तो टैक्स है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का टैक्स अर्निंग हो रहा है। लेकिन जब हम आरसीईपी जैसा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करेंगे तो ये पैसा तो हमें मिलेगा नहीं। इन शॉर्ट, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब है आप कोई भी टैक्स इम्पोज नहीं कर पाएंगे इम्पोर्ट पे, एक्सपोर्ट पे। तो से टैक्स की वजह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का अर्निंग हो रहा है 100 करोड़, तो अब तो जीरो अर्निंग होगा। तो ये कहना चाहता है फोर्थ पॉइंट। Okay. कुछ और डाउट किसी को? सर, यस सर, कोई मतलब फ्री ट्रेड फिर बेनिफिशियल ही क्यों है? अगर मतलब कोई कंट्री लेगा ही क्यों, अगर उसमें ट्रेड ही नहीं लग रहा तो उनको प्रॉफिट क्या हो रहा है इससे? नहीं, प्रॉफिट होगा ना, बताता हूँ। सी चाइना को आप देखो, इंडिया के अंदर कोई कार है उसका प्राइस है $10, ठीक है। चाइना ने एक कार बनाया जिसका प्राइस है $6, बट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको इंडिया में एंटर होने से पहले इसके ऊपर $5 का टैक्स लगा देती है। तो ये कार जब इंडिया में आएगा तो $11 का हो जाएगा। तो अब लोग इंडियन कार को परचेस करेंगे क्योंकि इंडियन कार चीप है, $10 का है। बट एक सिचुएशन इमेजिन करो, ये इंडिया में एंटर हो रहा है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसके ऊपर $1 का भी टैक्स नहीं लगाया है, तो ये कार कितने का होगा? $6 का। और जब ये $6 का होगा तो सारे लोग चाइनीज कार को परचेस करेंगे। तो जो कंट्री नेट एक्सपोर्टर होती है वो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को सपोर्ट करती है, और जो कंट्री नेट इंपोर्टर होती है वो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को अपोज करती है। तो इंडिया नेट इंपोर्टर है, चाइना नेट एक्सपोर्टर है, इसलिए चाइना सपोर्ट कर रहा है, इंडिया अपोज कर रहा है। समझे आप? ओके सर, मतलब सर सिर्फ जो एक्सपोर्टर रहेंगे उनको ही फायदा होता है और जो इंपोर्ट रहेंगे उनको नहीं होगा? हाँ, उनको नुकसान होगा क्योंकि इंडियन कार $10 का है, तो इसको मैं चाइना में ले जाके सेल करूं कौन परचेस करेगा? कोई परचेस नहीं करेगा क्योंकि वहां पे तो ऑलरेडी दूसरी कार है $6 का है। बट इंडियन मार्केट में मैं चाइनीज कार को एंटर ही ना होने दूं तो एक ही कार होगी तो लोग तो परचेस करेंगे ही ना। ओके ओके सर, थैंक यू। तो जिस कंट्री का इकोनॉमी कंपिटिटिव नहीं होता है वो कंट्री हमेशा प्रोटेक्टिव ट्रेड की तरफ जाती है, और जिस कंट्री का इकोनॉमी कंपिटिटिव होता है, जैसे कि इंडिया अगर ऐसा सोचे कि चलो चाइनीज अगर $6 में मैन्युफैक्चर कर रहे हैं तो हम क्यों नहीं $5 में कर सकते हैं, हम भी अपने लेबर लॉस के अंदर चेंज करते हैं, टैक्सेशन के अंदर चेंजेस करते हैं। अब जैसे इंडिया के अंदर कोई एसी को सेल कर रहा है, बेच रहा है,
उसके ऊपर 28% टैक्स है, 10,000 का एसी है तो वो 12,800 का हो जाएगा। इमेजिन करो 28% टैक्स, ये तो बहुत ज्यादा हाई है, और ये तो सिर्फ जीएसटी है, बाकी भी टैक्स लगते होंगे उसके ऊपर, तो 28% बहुत हाई है। आप टैक्स को 5% 10% करो तो रेट ठीक रहेगा। तो समहाउ हमें भी वर्कआउट करना चाहिए, बट हम वर्कआउट नहीं होके हम डिफेंसिव प्ले कर रहे हैं, ये एक चैलेंज है। ओके ओके सर, थैंक यू। या कुछ और डाउट किसी को? चेतना आपकी आवाज नहीं आ रही। अगर ऑडियो में प्रॉब्लम है तो आप लिख लेना, मैं पढ़ के बता दूंगा। तब तक किसी और को भी डाउट है तो आप पूछ लीजिए। सर, टैक्स और टैरिफ में क्या डिफरेंस है? टैक्स भी लगाया जाता है डोमेस्टिक, जैसे आप इनकम ऑन कर रहे हैं तो आपके ऊपर इनकम टैक्स लग गया, या किसी प्रोडक्ट को आप सेल कर रहे हैं तो सेल टैक्स लग गया, आप सर्विस दे रहे हैं तो सर्विस टैक्स लग गया। तो डोमेस्टिक जो लगाया जाता है वो होता है टैक्स, और जब प्रोडक्ट का मूवमेंट होता है एक कंट्री से दूसरे कंट्री तो वहां पे हम टैरिफ लगाते हैं। दोनों सेम एसेंस ही है, लेकिन एक को टैक्स बोलते हैं दूसरे को टैरिफ बोलते हैं। ओके सर, थैंक यू। चेतना आपने डाउट लिखा है, एशियान ग्रुप भी ट्रेड के लिए है? नहीं, एशियान एक पॉलिटिकल ग्रुप है, पॉलिटिकल इकोनॉमिक ग्रुप है, जैसे कैसे सार्क है, साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कॉपरेशन, तो वो अपने सिक्योरिटी रिलेटेड मैटर, पॉलिटिकल मैटर, इन सब को डिस्कस करते हैं। तो वही एशियान है, एक पॉलिटिकल इकोनॉमिक सिक्योरिटी ब्लॉक है, और उनके बीच में तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है ही जो 10 कंट्री है, लेकिन अब एशियान एंड अदर 5 कंट्री के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन हुआ है। ओके ओके, तो हम आगे मूव करते हैं। सर, एशियान में हम है या नहीं? नहीं नहीं, एशियान में हम नहीं, इंडिया नहीं है। देखो मैं बताता हूं आपको, इस मैप को देखना, ये जो मैप है यहां पे इंडिया है, ठीक है, ये जो सारा है डार्क ब्लू दिख रहा है आपको? यस यस सर, ये एशियन कंट्री है, म्यांमार, थाईलैंड, वियतनाम, लाओस, कंबोडिया, ब्रूनी, मलेशिया, सिंगापुर, इंडोनेशिया, फिलीपींस, ये सब एशियन कंट्री है। एक ग्रुपिंग है ईस्ट एशिया समिट, तो जिसके अंदर एशियन प्लस 6 कंट्री है, तो उस 6 कंट्री में इंडिया है, चाइना है, साउथ कोरिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूएस, तो उसमें इंडिया है, तो इंडिया ईस्ट एशिया समिट का पार्ट है, एशियान का पार्ट नहीं है। समझे आप डिफरेंस? यस सर, ओके। और जो अभी ये जो नई गवर्नमेंट ने किया है लुक ईस्ट पॉलिसी से बदलकर एक्ट ईस्ट पॉलिसी, तो वो एशियान के कॉन्टेक्स्ट में था? हाँ, लुक ईस्ट पॉलिसी और या एक्ट ईस्ट पॉलिसी, ये इधर जाएगा, साउथ ईस्ट एशियन नेशन एंड ईस्ट एशियन नेशन, और उसमें आप यहां तक लेके ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड तक भी लेके जा सकते हैं, तो इस पूरे रीजन को कवर करेगा, ईस्ट एशिया, साउथ ईस्ट एशिया, इन दोनों रीजन को कवर करेगा, इंक्लूडिंग ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड। राइट, ओके, थैंक यू। नाउ इंडिया ने पुल आउट किया आरसीईपी से, उसका फायदा इंडिया को क्या होगा और उसका नुकसान क्या होगा? तो पहले नेगेटिव देखते हैं। इंडिया एक लुक्रेटिव मार्केट को लूज कर रहा है, वो लुक्रेटिव मार्केट है एशियान है, वर्ल्ड का सेकेंड लार्जेस्ट इकोनॉमी चाइना, वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी इंडिया, वर्ल्ड का फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी जापान, सो सेकेंड लार्जेस्ट इकोनॉमी फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता है, इंडिया उसका पार्ट नहीं है। वर्ल्ड में अगर कोई रीजन अभी ग्रो कर रहा है बहुत अच्छे रेट से, तो उसमें से एशियान कंट्रीज एक रीजन है। कल मैं एक न्यूज पढ़ रहा था, उस न्यूज में ऐसा था कि लास्ट 50 ईयर में अगर हम देखें कि वर्ल्ड में कहां कहां रिसेशन आया है, यूरोप में, अमेरिका में, इवन इंडिया में मल्टीपल टाइम रिसेशन आया है, बट एशियान कंट्री ऐसी कंट्री है जहां पे फर्स्ट टाइम रिसेशन आया है अभी कोरोना वायरस की वजह से, तो ये तो एक अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन है, इसमें हम कुछ कर नहीं सकते, तो हम एक बहुत लुक्रेटिव मार्केट लूज कर रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया को लूज कर रहे हैं,
चाइना को लूज कर रहे हैं, जापान को लूज कर रहे हैं, साउथ कोरिया चलो छोटा है, एशियान को हम लूज कर रहे हैं। तो वी विल लूज ए लुक्रेटिव मार्केट। चाइना के साथ अभी हमारा डिफरेंसेस है, डिफरेंसेस और ज्यादा वाइड स्प्रेड हो जाएगा। ऐसा कहा जाता है कि वेदर यू हेट चाइना, वेदर यू लव चाइना, बट यू कैनॉट इग्नोर चाइना इन ए प्रेजेंट टाइम, बिकॉज यूएस को चाइना रिप्लेस करेगा एज ए लार्जेस्ट इकोनॉमिक पावर इन अ नियर टाइम, लार्जेस्ट मिलिट्री पावर इन नियर टाइम, लार्जेस्ट पॉलिटिकल पावर इन नियर टाइम। तो ऐसा कहा जाता है कि इन नियर टाइम चाइना इज गोइंग टू रिप्लेस यूएस एज वर्ल्ड नंबर वन पोजिशन। वो कब करेगा उस डेट को लेकर डिस्प्यूट है। सम पीपल से इट विल बी इन 2026, सम पीपल से इट विल बी इन 2030, जस्ट टाइम का डिस्प्यूट है, अदरवाइज किसी को ये डिस्प्यूट नहीं है कि चाइना डोमिनेट करेगा। अगर इंडिया आरसीईपी में रहता तो वो चाइना के साथ कोलैबोरेट कर पाता और इस रीजन में इंडिया का भी ज्यादा इकोनॉमिक होल्ड होता, बट हम क्या हुआ कि हम वहां से निकल गए और चाइना को हमने पूरा एक ओपन प्लेग्राउंड दिया है, क्योंकि इसमें ना तो यूएस है ना तो रशिया है, जापान का पावर वर्ल्ड में अब कम हो रहा है, तो यूएस के पास सॉरी चाइना के पास पावर है इस पूरे रीजन को डोमिनेट कर पाए। इंडिया रहता तो शायद हम कुछ कंट्री को अपनी तरफ ले पाते। लॉस ऑफ कंपेटिटिवनेस फॉर बिजनेस, जैसे से मैं कोई प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर कर रहा हूँ, मैं कार को मैन्युफैक्चर कर रहा हूँ, मैं कहूंगा कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को आप साइन करो, मैं अभी डॉलर 10 में कार बना रहा हूँ, तो चाइनीज अगर कार इंडिया में आएगी डॉलर 6 में बना रही है तो मैं डॉलर 4 में बनाऊंगा। मैं अपने प्रोडक्ट को ज्यादा से ज्यादा इनोवेटिव रखूंगा सो डेट डोमेस्टिक मार्केट में भी चाइना को मैं आउट कम्पीट कर पाऊं, मैं इंटरनेशनल मार्केट में भी चाइना को आउट कम्पीट कर पाऊं। बट मेरे अंदर ही ये कॉन्फिडेंस नहीं है। वो कंट्री या वो बिजनेस कॉम्पिटिशन से डरता है जो वीक होता है, जो इनोवेट नहीं करना चाहता। तो हमें कॉम्पिटिशन को और ज्यादा प्रमोट करना चाहिए। कहीं अगर लगता है कि अनड्यू कंपटीशन है तो हम रेगुलेट तो कर ही सकते हैं। ऐसा तो नहीं है कि आरसीईपी साइन कर दिया यानी चाइना कंप्लीट डोमिनेट कर रहा है। हम एक सोवरेन कंट्री, हम जब चाहे उसमें से बाहर निकल सकते हैं। कंज्यूमर के पास चॉइस कम होगा। जैसे इमेजिन करो अभी सिर्फ टाटा का ही कार इंडियन मार्केट में अवेलेबल है, कंज्यूमर के पास कोई चॉइस ही नहीं है, कंज्यूमर उससे डिससेटिस्फाइड है तो भी परचेज करेगा। बट हमने बहुत सारे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर दिए और बहुत सारे कंपनी के कार इंडियन मार्केट में अवेलेबल है। वॉक्सवैगन का कार है, टोयोटा का है, होंडा का है, ह्यूंडई का है, तो जिसके वजह से कंज्यूमर के पास चॉइस होगा और जो बेस्ट क्वालिटी कंपेटिटिव प्राइस में डिलीवर करेगा कंज्यूमर उसको परचेस करेंगे। मेरे कार को कोई परचेस नहीं कर रहा है तो मुझे लगेगा कि मेरे प्राइस में कुछ प्रॉब्लम है, मुझे लगेगा कि मेरे प्रोडक्ट में कुछ प्रॉब्लम है तो मैं उसको इम्प्रूव करूंगा। तो लैक ऑफ कंज्यूमर चॉइस क्रिएट करेगा। इंडिया विल स्टैंड आइसोलेटेड एंड कंटिन्यू टू अंडर परफॉर्म इन टर्म्स ऑफ एक्सपोर्ट एंड ग्रोथ। जैसे इंडिया से हम डेयरी प्रोडक्ट को फॉर एग्जाम्पल फिलीपींस में हम एक्सपोर्ट करते हैं, लेकिन अब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हो गया तो फिलीपींस के लिए ज्यादा ईजी होगा चाइना से डेयरी प्रोडक्ट को इम्पोर्ट करना, तो इंडियन बिजनेसेस को तो नुकसान होगा। सो ये नेगेटिव्स हैं, हमने आरसीईपी से पुल आउट किया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सब कुछ खत्म हो गया है। जैसे वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर को आपने देखा था वीडियो में, तो उन्होंने ऐसा कहा कि इंडिया के लिए अभी डोर ओपन है और उन्होंने इंडिया को ऑब्जर्वर पोजीशन ऑफर किया है। तो ऑब्जर्वर पोजीशन क्या होता है कि आप अभी फुल टाइम मेंबर नहीं हो इस ग्रुपिंग का, लेकिन आप पार्ट टाइम मेंबर बन सकते हो और फ्यूचर में आपको लगता है फुल टाइम मेंबर बनना है, यस यू कैन बिकम। तो इंडिया अभी इसको कंसिडर करेगा और अगर उसको लगता है तो ऑब्जर्वर मेंबर बन जाएगा। इसका पॉजिटिव क्या होगा, हम डोमेस्टिक मार्केट को, डोमेस्टिक प्रोडक्ट को हम प्रोटेक्ट कर पाएंगे, डोमेस्टिक बिजनेसेस को प्रोटेक्ट कर पाएंगे। इंपोर्ट टैक्स हम लगाएंगे, इंपोर्ट ड्यूटीज हम लगाएंगे, जिससे हमें मॉनेटरी गेन होगा, पैसे का गेन होगा। सेम इंडिया ने अगर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को साइन कर लिया होता तो क्या होता कि अभी चाइना लद्दाख में है, अभी हमने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन नहीं किया, हम चाइना को बोलेंगे कि देखो लद्दाख में आपकी आर्मी ने हमारे कुछ रीजन को कैप्चर किया है, आप एक काम करो वहां से अपने आर्मी को हटाओ, तब हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को साइन करेंगे। तो हम क्या कर सकते हैं, अपने इकोनॉमी को ऐसे निगोसिएशन के लिए यूज कर सकते हैं।
आज के टाइम पे इंडियन मार्केट बहुत ही लुक्रेटिव मार्केट है, कोई भी इंडियन मार्केट को इग्नोर नहीं कर सकता, और ग्लोबल कंपनी दे आर डेस्परेट टू एंटर इनटू इंडिया बिकॉज इंडियन मार्केट बहुत लुक्रेटिव है, प्लस इंडिया में धीरे धीरे लोगों का परचेसिंग पावर भी इंप्रूव हो रहा है। नंबर टू, इंडिया में मल्टीपल सोशल ओकेशन है, इंडिया में मल्टीपल रिलीजियस ओकेशन है, तो जिसके वजह से लोग पैसे को स्पेंड करते हैं, तो ये ग्लोबल बिजनेसेस को अट्रैक्ट करती है इंडिया की तरफ। सो इंडिया में किसी भी कंट्री को एंटर होना है तो हम प्री कंडीशन रख सकते हैं कि देखो आपको इंडिया के साथ कोई भी पॉलिटिकल डिस्प्यूट नहीं होना चाहिए, आपको उस कंट्री को सपोर्ट नहीं करना है जो इसका इंडिया के साथ पॉलिटिकल डिस्प्यूट है, तो हम निगोसिएशन के लिए यूज कर सकते हैं। सो दिस इज अ पॉजिटिव एंड नेगेटिव इफेक्ट, बट इंडिया के लिए ऐसा नहीं है कि अभी सब कुछ खत्म हो गया है। ऑब्जर्वर पोजिशन इंडिया को ऑफर किया गया है, इंडिया को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए और जो भी हमारे कंसर्न है, एप्रिहेंशन है, उनके सामने रखना चाहिए और कहना चाहिए कि देखो हम RCEP का पार्ट बन रहे हैं, बट अगर चाइना किसी प्रोविजन को मिसयूज करेगा हम इससे पुल आउट कर लेंगे। सो नाउ इट इज अप टू अदर 15 कंट्री चाइना को कैसे कंट्रोल करता है। ये पूरा स्टोरी हो गया RCEP का। अब इसके आगे हम दूसरे टॉपिक को समझते हैं, ट्रेड वार को। RCEP एक फ्री, यस सॉरी सर, सर वो नेगेटिव पॉइंट का सेकंड और थर्ड पॉइंट एक बार एक्सप्लेन कर दो, मेरा डिस्कनेक्ट हो गया था। ओके, सेकंड पॉइंट ये है कि हम जब किसी चीज को इंडिया में इंपोर्ट करते हैं तो उसके ऊपर हम टैक्स इंपोज कर सकते हैं, तो उसको हम ड्यूटीज कहते हैं। तो से $100 हमने टैक्स इंपोज किया तो वो हमें गेन हुआ, इंडिया का इनकम हुआ, बट फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हमने साइन कर दिया तो ऐसा कोई ड्यूटी तो हम इम्पोज कर नहीं पाएंगे, तो हमें लॉस होगा। दूसरा, चाइना के साथ अभी लद्दाख में हमारा डिस्प्यूट चल रहा है, तो हम चाइना को ऐसा बोल सकते हैं कि सर आपके साथ जो पॉलिटिकल डिस्प्यूट हमारा है पहले उसको सॉल्व करो, तब हम आपके साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करेंगे, अदरवाइज साइन नहीं करेंगे। तो नेगेटिव, हाँ नेगेटिव ही बता रहा हूँ, ये वाला दिस वन। अच्छा सॉरी नेगेटिव का सेकेंड एंड थर्ड वन, यस सर। तो अभी चाइना के साथ ऑलरेडी हमारा डिस्प्यूट है, तो अगर हम RCEP में पार्ट नहीं बनते हैं तो इंडिया चाइना के डिस्प्यूट और ज्यादा वाइड हो जाएगा। अगर RCEP में हम पार्ट होते हैं तो इंडिया चाइना और क्लोजर आ जाता है, एटलीस्ट इकोनॉमिकली हम क्लोजर आ जाते हैं। दूसरा, इंडियन बिजनेस को ऐसा सोचना चाहिए कि चाइनीज अगर कार $6 में सेल कर रहे हैं, हम कार अभी $10 में सेल कर रहे हैं, तो क्यों नहीं हम कार को $5 में सेल करें। हमें इनोवेटिव सॉल्यूशन ढूंढना चाहिए, हमें कम से कम वेस्टेजेस करना चाहिए, प्लांट को ऑटोमेशन करना चाहिए। तो जितना ज्यादा मार्केट में कॉम्पिटिशन होगा उतना ही मार्केट इनोवेटिव होगा। वो बिजनेस, वो कंट्री कंपटीशन से डरता है जो इनोवेटिव नहीं होता। तो हमें डरना ही नहीं चाहिए कि ठीक है चाइनीज को आने दो, हम अपने प्रोडक्ट को अच्छे से डिजाइन करेंगे, हमारे प्रोडक्ट मार्केट्स को कैप्चर करेगा। तो ये सेकंड एंड थर्ड पॉइंट है। ओके ओके सर, थैंक्स। नाउ फ्री ट्रेड का जस्ट ऑपोजिट होता है प्रोटेक्टेड ट्रेड। सो प्रोटेक्टेड ट्रेड के लिए एक टर्म हम यूज करते हैं, दैट इज अ ट्रेड वार। ट्रेड वार क्या होता है, से US है और चाइना है, चाइना से कोई प्रोडक्ट US में एक्सपोर्ट हो रहा है, US इसको एंटर नहीं होने देगा, US इसके ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगाएगा। रेस्ट्रिक्शन दो टाइप का होता है, एक रेस्ट्रिक्शन होता है US इसके ऊपर एडिशनल टैक्स लगा देगा, US कहेगा कि ये प्रोडक्ट $10 का है, मैं इसके ऊपर $30 का टैक्स लगाता हूँ, बहुत ज्यादा टैक्स इम्पोज कर दिया। अब कोई इसको जब US मार्केट में एंटर होगा तो ये बहुत महंगा होगा, कोई परचेज नहीं कर पाएगा, तो इसको हम कहते हैं टैरिफ रेस्ट्रिक्शन और टैरिफ बैरियर। दूसरा, US इसके ऊपर नॉन टैरिफ बैरियर लगा देगा, जैसे चाइना से सिर्फ 10 कार ही एंटर हो सकती है US में, उससे ज्यादा कार एंटर नहीं हो सकती, नहीं नहीं हम चाइना के साथ ट्रेड नहीं करेंगे, जापान के साथ ट्रेड नहीं करेंगे, उसके ऊपर हमने सैंक्शन लगा दिया है। तो ट्रेड वार इज एन इकोनॉमिक कंफ्लिक्ट इन विच कंट्री इम्पोज इम्पोर्ट रेस्ट्रिक्शन ऑन ईच अदर इन ऑर्डर टू हार्म ईच अदर ट्रेड।
two or more countries create a trade barrier in each other in retaliation for other trade barrier. जैसे चाइना यूएस के एक प्रोडक्ट के ऊपर बैरियर लगाएगा तो यूएस चाइना के तीन प्रोडक्ट के ऊपर लगाएगा, फिर चाइना यूएस के पांच प्रोडक्ट के ऊपर लगाएगा और ऐसे ये चलते रहता है. 2018-19 में ये प्रोडक्ट, ये टॉपिक बहुत डोमिनेट कर रहा था बिटवीन यूएस और चाइना के बीच में. 20 में इसलिए इतना डोमिनेट नहीं किया क्योंकि फरवरी से कोरोना वायरस की वजह से ग्लोबल ट्रेड उतना हो ही नहीं रहा है, जो भी हो रहा है इंटरनल ट्रेड हो रहा है, तो इसलिए उतना ये न्यूज में नहीं था. ट्रेड बैरियर क्या होता है, अब आप इस पिक्चर को देखो. इस पिक्चर के अंदर ये सेलर है और ये बायर है, इनके बीच में हमने ये बैरियर लगा दिया है. सो सेलर और बायर के बीच में तो कोई कनेक्शन ही नहीं है, सेलर बायर एक दूसरे को कांटेक्ट कर ही नहीं सकता है, तो ये बैरियर होता है. एग्जांपल ले लो, ये है चाइना, ये है यूएस. चाइना का प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, चाइना का प्रोडक्ट बहुत चीप है, बट वो यूएस में, यूएस गवर्नमेंट उसको एंटर ही नहीं होने देती है. क्या होगा, कुछ फायदा नहीं होगा. यूएस के कस्टमर डेस्परेट हैं चाइनीज प्रोडक्ट को परचेज करने के लिए, बट वो एंटर ही नहीं हो रहा है, या उसके ऊपर बहुत ज्यादा टैक्स इम्पोज कर दिया तो भी यूएस के कंज्यूमर उसको परचेज तो कर नहीं पाएंगे. तो जब हम बैरियर लगा देते हैं तो बैरियर कैन बी टैरिफ एंड नॉन टैरिफ बैरियर. सो ट्रेड बैरियर आर व्हाट गवर्नमेंट यूज टू हिंडर और कंट्रोल फ्री ट्रेड, मेनली इंपोर्ट फ्रॉम अदर कंट्री. टैरिफ बैरियर के एग्जांपल इंपोर्ट टैरिफ, एक्सपोर्ट टैरिफ, स्पेसिफिक ड्यूटी, एड वैलोरम ड्यूटी. एड वैलोरम ड्यूटी ये होता है कि जैसे एक इनडायरेक्ट टैक्स है वैट, वैल्यू एडेड टैक्स. से मेरे पास एक कॉटन का क्लोथ है, ये है 100 रुपीज का, तो इसके ऊपर मैंने 10 रुपया टैक्स, 10% टैक्स लगाया, डेट इज 10 रुपीज. कॉटन के शर्ट को मैंने उसके ऊपर लेबर किया, स्टिच करके इसको मैंने शर्ट बना दिया. अब इसका प्राइस हो गया से 900 रुपीज, इसके ऊपर अब मैं 15% टैक्स लगाऊंगा, तो ये मेरा टैक्स हो जाएगा 135 रुपीज. तो जैसे जैसे वैल्यू एडिशन होगा प्रोडक्ट का, वैसे वैसे मैं उसके ऊपर टैक्स इम्पोज करेंगे, तो इसको एड वैलोरम ड्यूटी कहते हैं. एक होता है काउंटर वेलिंग ड्यूटी. वेल का मतलब होता है सब्सिडी. से इंडियन फार्मर है, ये राइस ग्रो कर रहा है और राइस का प्राइस है 10 रुपीज पर केजी, इसका इनपुट कॉस्ट आ रहा है, बट इसमें गवर्नमेंट इसको फ्री में फर्टिलाइजर दे रही है, गवर्नमेंट इसको फ्री में ट्रांसपोर्ट दे रही है, फ्री में वाटर दे रही है. सो गवर्नमेंट ने इसको सब्सिडी दिया, डेट इज ऑफ 4 रुपीज पर केजी. तो इसका इफेक्टिव पॉकेट में से कितना पैसा खर्च हुआ, 10-4 डेट इज 6 रुपीज पर केजी इसका पैसा खर्च हुआ. अब ये राइस को लेके जाएगा यूएस में सेल करेगा, और यूएस में, यूएस की राइस है वो 7 रुपीज में सेल हो रही है, बट इंडिया की राइस है वहां पे 6 रुपीज में सेल होगी. तो सारे वहां के लोग होंगे वो इंडिया के राइस को परचेज करेंगे. यहाँ पे यूएस गवर्नमेंट इंडियन राइस के ऊपर 4 रुपए का काउंटर वेलिंग ड्यूटी लगा देगी, यानी 4 रुपीज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सब्सिडी दिया एंड 4 रुपीज का टैक्स उसके ऊपर इम्पोज कर देंगे. तो काउंटर वेलिंग ड्यूटी सब्सिडी को निगेट करने के लिए जो हम टैक्स इम्पोज करते हैं उसको काउंटर वेलिंग ड्यूटी कहते हैं. एंटी डंपिंग ड्यूटी, चाइना सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट को इंडियन मार्केट में फ्लड कर देता है, इंडियन मार्केट में डंप कर देता है, तो उसके ऊपर हम एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाते हैं. जैसे एक साथ चाइना ने 100 वाटर बॉटल को, एक साथ चाइना ने 1000 मोबाइल को इंडिया में डंप कर दिया, तो उसके ऊपर हम टैक्स लगा देंगे. तो डंपिंग का मतलब होता है बहुत सारे गुड्स को एक साथ आप मार्केट में लॉन्च कर दो एट वेरी चीप प्राइस, तो उसको डंपिंग कहते हैं. नॉर्मल टर्म में हम डंपिंग कैसे यूज करते हैं, घर का वेस्ट है, घर का गार्बेज है, आपने बाहर थ्रो कर दिया, डेट इज डंपिंग. देन प्रोटेक्टिव टैरिफ है डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए. से हम फॉरेन कार को अलाउ नहीं करेंगे, या कार को अलाउ भी करेंगे तो विथ सम
रेस्ट्रिक्शन उसके और विद सम टैक्स. देन कोटा है कि से इंडिया में सिर्फ 100 कार को ही एंटर होने देंगे. इम्बार्गो है, इम्बार्गो मीन्स जैसे यूएस है तो यूएस से 4 प्रोडक्ट इंडिया में इंपोर्ट हो रहा है तो उसमें 2 प्रोडक्ट के ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगा देंगे. सैंक्शन मतलब उस कंट्री के साथ कोई ट्रेड नहीं करेंगे. अभी यूएस ने ईरान के ऊपर सैंक्शन लगाया था, यूएस ने नॉर्थ कोरिया के ऊपर सैंक्शन लगाया हुआ है. तो सैंक्शन मीन्स इकोनॉमिक आइसोलेशन ऑफ डेट कंट्री. लेवीज एंड अदर रेस्ट्रिक्शन मीन्स वहां से जो गुड्स ओरिजिनेट हो रहा है तो उसके ऊपर ज्यादा से ज्यादा प्रोसेस हम लोड करेंगे. एग्जाम्पल चाइना है, इंडिया से कोई प्रोडक्ट चाइना में जा रहा है तो चाइनीज गवर्नमेंट से हमें 10 परमिशन लेना होगा. यूएस से कोई प्रोडक्ट चाइना में जा रहा है वहां पे उसको 25 परमिशन लेना पड़ेगा. सो ज्यादा स्ट्रिक्ट हम कर देंगे यूएस से जो प्रोडक्ट आएगा, ज्यादा परमिशन लेना पड़ेगा. टैक्स जितना इंडियन प्रोडक्ट पे इम्पोज कर रहे हैं चाइनीज प्रोडक्ट यूएस प्रोडक्ट के ऊपर भी उतना ही टैक्स इम्पोज करेंगे, बट नंबर ऑफ परमिशन हम इंक्रीज कर देते हैं. सो दिस इज अ ट्रेड बैरियर. सो ट्रेड वार, ट्रेड बैरियर में कुछ डाउट है देन यू कैन आस्क. ओके आगे मूव करते हैं. नाउ कंट्रीज ट्रेड वार में क्यों इंगेज होती है. से चाइना से कोई प्रोडक्ट इंडिया में आ रहा है, इंडिया क्यों रेस्ट्रिक्शन इंपोज कर रहा है, क्योंकि इंडियन मैन्युफैक्चरर को नुकसान होगा अगर चाइनीज गुड इंडिया में ज्यादा सेल होंगे. और इंडियन गुड्स अगर इंडिया में ज्यादा प्रोड्यूस होता है, ज्यादा सेल होता है तो टैक्स कलेक्शन हमारा इंप्रूव होगा. डोमेस्टिक प्रोड्यूसर को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई कंट्री हमारी बात नहीं सुन रहा है या हमारा जो एजेंडा है उसको नहीं मान रहा है, किसी कंट्री के साथ डिस्प्यूट है तो उसको पॉलिटिकली पनिश, पॉलिटिकल डिस्प्यूट को इकोनॉमिकली पनिश करने के लिए हम ट्रेड वार में इंगेज होते हैं. जैसे ईरान न्यूक्लियर वेपन डेवलप कर रहा है तो मैं क्या करूंगा, ईरान के ऊपर सैंक्शन लगा दूंगा. मैं कहूंगा कि जब तक आप अपना न्यूक्लियर वेपन प्रोग्राम को डिसमेंटल नहीं करोगे आपके साथ में ट्रेडिंग नहीं करूंगा. तो हो सकता है ईरान अपने इस न्यूक्लियर प्रोग्राम को बंद कर दे. कभी कभी हमें लगता है कि किसी और कंट्री का प्रोडक्ट अगर इंडिया में आ रहा है तो वो हमारे कल्चर के ऊपर डोमिनेट कर रहा है. जैसे आप ये देखना बीच में लोग कोको कोला को, कैडबरी को, इन सबको हम अपोज करते थे, मैकडोनल्ड को अपोज करते थे क्योंकि वो इंडिया में आता है हमारे कल्चर को अफेक्ट करता है. हमारा फूड हैबिट कुछ और है. से जैसे हम खाने के बाद हमें छाछ पीना है, बटर मिल्क पीना है, लस्सी पीना है, वो नहीं पीते हम कोल्ड ड्रिंक पीते हैं. क्यों? कोल्ड ड्रिंक फॉरेन कंट्रीज का कल्चर है तो इंडिया के कल्चर को डोमिनेट करेगा, इंडिया के पॉलिटिक्स को डोमिनेट करेगा. जैसे अभी आप ट्विटर, अमेजोन, गूगल, पार्लियामेंट्री कमेटी ने इनके एग्जीक्यूटिव को बुलाया तो अमेजोन के एग्जीक्यूटिव ने ऐसा कहा कि हम प्रेजेंट नहीं होंगे पार्लियामेंट्री कमेटी के पास बिकॉज हमारे जो एक्सपर्ट मेंबर हैं वो यूएस में हैं और अभी ट्रैवल रेस्ट्रिक्शन के वजह से वो यूएस में नहीं आ सकते हैं. इंडिया एक सोवरेन कंट्री है, आपको इंडिया में बिजनेस करना है तो पार्लियामेंट को इंडियन पब्लिक ने ऑथोराइज किया है कि पार्लियामेंट जो चाहे वो कर सकती है, तो आप पार्लियामेंट के सामने कैसे प्रेजेंट नहीं होंगे. तो सिंपल दादागिरी है कि यू आर डूइंग बिजनेस इन ए कंट्री और उस कंट्री के रूल्स एंड रेगुलेशन को आप कंप्लाई ही नहीं कर रहे हो. सो कभी कभी ये भी डर होता है. ट्रेड वार में हम इंगेज होते हैं कंट्री के ऊपर प्रेशर एग्जर्ट करने के लिए. यूएस चाइना के साथ ट्रेड वार में इंगेज है ताकि चाइना को वो पनिश कर पाए. जैसे जो कोरोना वायरस है उसको यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप उसको वुहान वायरस कहते थे क्योंकि वुहान चाइना का एक प्रोविंस है जहां से ओरिजिनेट हुआ और वो उसको चाइना वायरस भी कहते थे. तो उनको ऐसा लगता था कि चाइना ने जो है वो जानबूझ के ये पूरा वायरस वर्ल्ड में स्प्रेड किया है वर्ल्ड के इकोनॉमी को नुकसान पहुंचाने के लिए. तो प्रेशर टैक्टिक की तरह भी हम यूज करते हैं. कंसर्न फॉर क्वालिटी एंड प्राइस फ्रॉम कस्टमर पॉइंट ऑफ व्यू. से यूएस का कोई प्रोडक्ट इंडिया में आ रहा है उसका प्राइस बहुत हाई है तो भी हम उसके ऊपर बैन लगा देते हैं, या उसका प्राइस बहुत लो है और इंडियन मैन्युफैक्चरर को अफेक्ट करेगा. से इंडियन प्राइस है 10 रुपीज का, यूएस का प्राइस है 6 रुपीज का, तो ये एक कॉम्पिटिशन में डिस्टॉर्शन लेके आता है. तो उसके लिए भी हम ट्रेड वार में इंगेज होते हैं. ट्रेड वार का डीमेरिट क्या है, नुकसान क्या है.
तो ये कंपटीशन एंड इनोवेशन को रिड्यूस करता है, ये एक बैरियर क्रिएट करता है। एक सिंपल वे में वर्ल्ड ट्रेड कैसे चलना चाहिए, कंज्यूमर को जो प्रोडक्ट चाहिए वो प्रोडक्ट अवेलेबल होना चाहिए। जैसे मैं अभी इंडिया में हूँ, मुझे लगता है कि ये प्रोडक्ट मेरे लिए सही है, वेदर वो जर्मनी में मैन्युफैक्चर हो रहा है, यूएस में हो रहा है, इंडिया में हो रहा है, मैं उसको परचेज कर पाऊँ। जब इस लेवल का ओपन कॉम्पिटिशन होगा देन कंट्रीज इनोवेटिव सोल्यूशन लेके आएगी और वर्क करेगी। ट्रेड वार की वजह से कंज्यूमर के पास चॉइस रिड्यूस हो जाता है। जैसे यूएस ने अभी ईरान के ऊपर सैंक्शन इम्पोज किया है, ईरान से कोई भी गुड्स यूएस में एंटर नहीं हो सकता, तो यूएस के कंज्यूमर ईरान के गुड को परचेज ही नहीं कर पाएंगे। तो ईरान के गुड्स को परचेज नहीं कर पा रहे हैं, तो पहले 4 कंट्री का गुड्स उनके पास आ रहा था, अब 3 कंट्री का गुड्स ही है, तो उनका चॉइस तो रेस्ट्रिक्ट हो गया। ये सेम ऐसा हुआ कि एग्जामिनेशन में आप अपीयर कर रहे हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में 4 ऑप्शन है, उसमें से एक ऑप्शन निकाल दिया, तो आपके पास तो 3 ही ऑप्शन बचे हुए हैं। तो सेम ऐसा होता है जब हम ट्रेड वार में इंगेज होते हैं। कोई भी प्रोडक्ट जस्ट वो हमें बेनिफिट नहीं देता है, उसके साथ कल्चर भी एसोसिएटेड है। बिजनेस टर्म में ऐसा कहा जाता है, अगर आपको बिजनेस करना है तो यू शुड हैव अ प्राइस ऑफ चाइना, चाइना का प्राइस बहुत सस्ता है, यू शुड हैव टेक्नोलॉजी ऑफ जापान, एंड यू शुड हैव फिजिकल अपीयरेंस जापान एंड अमेरिका, एंड यू शुड हैव फिजिकल अपीयरेंस एलिगेंस ऑफ यूरोप। सो यूरोप का पैकेजिंग, यूरोप का एलिगेंस, यूरोप का अपीयरेंस, जापान अमेरिका का टेक्नोलॉजी एंड चाइना का प्राइस, ये तीनों अगर जब मिलता है तब वो प्रोडक्ट बहुत सस्टेनेबल होता है। जैसे मैं जब पैनासोनिक में जॉब कर रहा था तो वहां का मैंने वर्क एनवायरमेंट कैसे देखा कि मेरे जो बॉस थे वो जापानीज थे, तो वो बहुत सिंसियर होते थे, बहुत डिसिप्लिन होते थे, बट इंडियंस अनफॉर्चुनेटली उतने सिंसियर नहीं होते थे। तो मेरे को लगा कि देखो इनका इतना छोटा सा कंट्री है जहाँ पे हमेशा नेचुरल डिजास्टर आता है, बट देन ऑल्सो वो वर्ल्ड के 3rd लार्जेस्ट इकोनॉमी थे उस समय 2011 में, दे वर 3rd लार्जेस्ट इकोनॉमी, अब 4th हुए हैं, इंडिया 3rd पे आया है। सो प्रोडक्ट और सर्विस जब हम किसी कंट्री का यूज करते हैं वो उस कंट्री का कल्चर भी एग्जिबिट करता है। वर्ल्ड ट्रेड कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा क्योंकि अब कंट्रीज बहुत कम कंट्रीज के साथ अब ट्रेड करेगी। जैसे इंडिया 4-5 कंट्री के साथ ही ट्रेड कर रही है, पहले वो 20 कंट्री के साथ ट्रेड कर रही थी, और ये वर्ल्ड के अंदर एक डीप रिसेशन लेके आएगा। रिसेशन जब इकोनॉमिक ग्रोथ कम होता है या नहीं होता है। ग्लोबल ट्रेड को प्रमोट करने के लिए, ग्लोबल ट्रेड को रेगुलेट करने के लिए हमारे पास ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। अभी वर्ल्ड की जो सारी ऑर्गेनाइजेशन है, वेदर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, WHO है, ये सब क्रेडिबिलिटी क्राइसिस से सफर कर रहा है। अभी एक वीक पहले WHO के जो डायरेक्टर जनरल है उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था, और उसमें उन्होंने कहा था कि मास्क पहनने से ये श्योरिटी नहीं है कि आपको कोरोना वायरस इन्फेक्शन नहीं होगा। जब से ये कोरोना वायरस का इन्फेक्शन स्टार्ट हुआ है, WHO ने बिना मतलब का पैनिक क्रिएट किया है, WHO ने लोगों को प्रॉपर इन्फॉर्मेशन रिलीज नहीं किया, टाइमली इन्फॉर्मेशन रिलीज नहीं किया। सबसे पहला जनवरी में आया था WHO के डायरेक्टर जनरल का स्टेटमेंट कि कोरोना वायरस ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन नहीं होता, और अभी आप देखो कि ह्यूमन से ह्यूमन ट्रांसमिशन होता है। फिर उसके बाद आया कि मास्क पहने या ना पहने, तो अगर मास्क पहनने से ही कोरोना वायरस नहीं जाता है तो हम करें तो क्या करें, मीन्स नाइदर मास्क पहनने से नहीं जाता, कोई वैक्सीन नहीं है, कोई मेडिसिन नहीं है, तो हम क्या करें, कुछ तो हमारे पास वे आउट होना चाहिए। वो वे आउट WHO नहीं बताता है। 4-5 कंपनी जो रिसर्च कर रही है वैक्सीन के ऊपर, उनका ऐसा कहना है कि हम जनवरी फरवरी तक हम एडवांस स्टेज, जो 3rd स्टेज ऑफ वैक्सीन ट्रायल है, उस पे पहुंच गए हैं, और हम जनवरी फरवरी मार्च तक वैक्सीन को लॉन्च कर लेंगे। सबसे पहले कोवैक्सीन ने क्लेम किया है, जो भारत बायोटेक की कंपनी है बना रही है, कि हम जनवरी फरवरी तक इसको लॉन्च कर देंगे, बाकी सब भी मई जून तक कह रही है। इनका ऐसा कहना है WHO के डायरेक्टर जनरल का कि 2021 के एंड तक वैक्सीन का कोई वे आउट नहीं है। सो ये सिर्फ पैनिक क्रिएट करना, डराने का काम कर रहा है। तो सेम वे में WTO भी वैसा है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ये भी अपने क्रेडिबिलिटी क्राइसिस से सफर कर रहा है।
वर्ल्ड ट्रेड में हम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं और WTO का हमें गाइडेंस चाहिए, WTO डिस्प्यूट को सॉल्व करे, बट अभी WTO बाहर से बैठ के इस पूरा गेम को देख रहा है, सर्कस को देख रहा है। जैसे कोरोना वायरस इन्फेक्शन की वजह से पूरे वर्ल्ड में प्रॉब्लम है और WHO बाहर से बैठ के इसको देख रहा है। सो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है फॉर गवर्नमेंट ट्रेड के लिए। इसका ऑब्जेक्टिव है टू निगोशिएट ग्लोबल ट्रेड एग्रीमेंट को निगोशिएट करेगा, प्रोग्रेसिवली ट्रेड को लिबरलाइज करे, फ्री ट्रेड को प्रमोट करे और मेंबर्स के बीच में कुछ डिस्प्यूट है उसको सॉल्व करें। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। 1 जनवरी 1995 को एस्टैब्लिश हुआ और 3 इसका ऑफिशियल लैंग्वेज है, इंग्लिश, फ्रेंच एंड स्पेनिश। कभी भी किसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ो, ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स कौन है, उसका हेडक्वार्टर क्या है, कब एस्टैब्लिश हुआ, ये काफी इंपॉर्टेंट होता है और प्रीलिम्स में इसके रिलेटेड क्वेश्चंस अपीयर होते हैं। ट्रेड वार के प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं? कंट्रीज के बीच में डायलॉग होना चाहिए। US चाइना के बीच में ट्रेड वार है, दोनों बैठ के बात करें और इस डिस्प्यूट को गिव एंड टेक से सॉल्व करें। चाइना भी कुछ अपने डिमांड्स को फोरगो करें, US भी कुछ अपने डिमांड को फोरगो करें। WTO को ज्यादा पावर देना चाहिए सो डेट वो मीडिएट करे, और चाहे कितना भी बड़ा कंट्री हो अगर वो किसी इलीगल या रॉन्ग ट्रेड प्रैक्टिस में पार्टिसिपेट कर रहा है तो उसके ऊपर बैन लगाए, उसको पनिश करें। ट्रेड एंड पॉलिटिक्स इसको हमें सेपरेट करना चाहिए, एक कनेक्टेड नहीं रहना चाहिए। ट्रेडिंग इज रिलेटेड विद इकोनॉमी, पॉलिटिक्स सेपरेट है, इज रिलेटेड विद ग्रैबिंग ऑफ पावर, बोथ शुड बी सेपरेट। नेशनल मैन्युफैक्चरिंग एंड ट्रेड पॉलिसी शुड नॉट बी सेल्फिश। US ऐसा ना सोचे कि सिर्फ हमारा ही इकोनॉमिक ग्रोथ हमें करना है, किसी और कंट्री का इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं करना है, नहीं, सेल्फिश वे में हमें नहीं करना है। हमें अपना ट्रेड पॉलिसी इस तरीके से कैरी ऑन करना है कि दूसरे कंट्रीज को भी फायदा हो। एंड देयर शुड बी इंटरवेंशन बाय ग्लोबल पावर, रशिया, चाइना, इंडिया, US जो ग्लोबल पावर है, कहीं पे भी कुछ गलत ट्रेड प्रैक्टिस हो रहा है उसको हाईलाइट करें और ये लोग ऐसे वर्ल्ड के वॉचमैन की तरह वर्क करें कि कहीं पे भी कुछ गलत हो रहा है, बीट सिक्योरिटी, बीट इकोनॉमी, बीट पॉलिटिक्स, बीट ह्यूमन राइट वोलेशन, इसको टैकल करें। सो दिस इज ऑल अबाउट RCEP, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट एंड ट्रेड वार रिलेटेड टॉपिक। इसको आप जनरल स्टडी 2 के साथ भी रिलेट कर सकते हैं, इंटरनेशनल रिलेशन, एंड जनरल स्टडी 3 के साथ भी रिलेट कर सकते हैं इन इकोनॉमिक डेवलपमेंट। तो इस पूरे टॉपिक में कुछ डाउट है देन यू कैन आस्क।